आज मुझे 3 कलर वीडो और 2 मौली फिश गिफ्ट मिली। आज मेरे पास सब्सक्राइबर आए फिशेज लेकर, तो मैंने इनसे पूछा क्यों लेकर आए हो, तो कहने लगे अब हम गर्मियों में फिशेज पालेंगे, इसीलिए अब हम चाहते हैं इन्हें आप रख लो। मैंने इनसे फिशेज ली और लेकर आ गया अपने टैंक के पास। इन्होंने मुझे 3 कलर वीडो और 2 मौली फिश दी है। कलर वीडो में बड़े वाले टैंक में डाल दूंगा क्योंकि इसमें ऑलरेडी कलर वीडो है। मैं इन्हें एक एक करके टैंक में छोड़ूंगा और इस कलर वीडो के चोट भी लगी हुई है। अब छोड़ते हैं दूसरी कलर वीडो को और अब बारी है तीसरी कलर वीडो की। मैंने तीनों कलर वीडो बड़े वाले टैंक में छोड़ दी। इन मौली फिश को छोड़ देता हूँ बच्चा गैंग टैंक में। अब बची है ये वाली मौली फिश, इसको भी मैं छोड़ देता हूँ बच्चा गैंग टैंक में। बाकी हमारे और पेट्स की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना।